शुभ सकाल दर्शक बंधु आज हूँ जनवरी मास 4 तारीख गुरुवार। चलतु देखा आज खबर राज्यवासी एक खुशी खबर देते राज्य सरकार। राज्यर सरकारी कर्मचारी पेंशन भोगी अन्य सहायता योग्य वर्ग और संचालय बास करुवा परिवार गुड़िक बीएसवाई नवीन कार्ड मिल परिवर्तित पर्यायर संभावना बाध पड़ा वर्ग सामिल कर राज्य सरकार नीतिगत निष्पत्ति नहीं। विभिन्न क्षेत्र में कार्यरत कार्यकारी मानू सरकार पेंशन योजना लागू कर कर्मचारी मानू 60 वर्ष पर पेंशन प्रदान करने नियम कर सरकार, किंतु वर्तमान एक बड़ परिवर्तन कर कर्मचारी मानू 60 वर्ष बदल 50 वर्ष रु यही पेंशन प्रदान कर 50 वर्ष बयस पेंशन योग्य करें कर्मचारी। एने राज्य सरकार पक्षर एक बड़ घोषणा कर। नंबर 3 दिन को दिन सारा विश्वर व्हाट्सएप लोकप्रियता बढ़िबार लगी। यूजर्स को सबुठार भल एक्सपीरियंस देवाई लगातार नुआ नुआ फीचर आनी थाए यही कंपनी। 2023 मसीह व्हाट्सएप अनेक प्रकार फीचर सामिल करिछि। लोक सेवा आयोग ओपीएससी द्वारा प्रचालित असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर ऑफिसर एएसएसओ परीक्षा फल प्रकाश पाई। 787 जन परीक्षार्थी कृतकार्य होती। 2022 मसीहा अगस्ट मास 23 तारिख डिसेम्बर मास 4 तारिख पर्यंत होता साक्षरताकार एवं प्रमाणपत्र जांच पर शनिवार दिन ओपीएससी द्वारा चूड़ांत तालिका प्रकाश पाई। सोशल मीडिया बहुत दृढ़ भाव में बढ़ी। छोट पिला आरंभ कर वृद्ध पर्यंत गृहिणी आरंभ कर कर्मजीवी व्यवसायी समस्त मध्य सोशल मीडिया यूजर्स आसी बड़ जरूरी खबर। गोटे भूल कारण आपण अकाउंट सबुदिन बंद हो पारे। सोशल मीडिया केंद्र सरकार एक नियम प्रस्तुत कर जो अकाउंट गत 3 वर्ष धरी खोला हो नही अकाउंट को स्थायी भाव में बंद कर दिया। प्राय सप्ताह पर दिल्ली गहना बाजार में सोना एवं रूपार पाइकारी दर ह्रास पाई। इंडिया टुडेर खबर अनुसार वर्षर शेष में सोना और रूपा दर सामान्य कमी। भारतीय गहना संशोधन को अनुसार गुरुवार संध्या समय 10 ग्राम 24 कैरेट शुद्ध सोना दर 63,452 टंका रही। यह ह्रास पाई 63,332 टंका पहुंचला। से मो बस आउ 200 ई बस चलाचल निमंते राज्य सरकार एक घरोई संस्था जेबीएम इको लाइफ को 933.24 कोटी टंका देवी। यह संस्थार 9 किलोमीटर रु 10 मिनट लंबा इलेक्ट्रिक बस किणवा सह यार आवश्यक भित्तिभूमि निर्माण रक्षणाबेक्षण जीसीसी। नंबर 5 पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार जनवरी 5 बेलू किसी जिले में वर्षा होगा नहीं आकलन कर। जनवरी 5 तारिख केन्दुझर सुंदरगढ़ और मयूरभंज हालुका वर्षा होब।